हेलो फैमिली। मेरा नाम खुशबू है और मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस चैनल पर। आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। थंबनेल देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि हम आज यहाँ पर क्या डिस्कस करने आए हैं। आज से हम एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। इस सीरीज के थ्रू हम अपने बीएसएफ, एचसीएम और एएसआई स्टेनो के एग्जाम को टारगेट करेंगे। वैसे तो इस सीरीज का नाम मैंने अभी तक सोचा नहीं है, पर अगर कुछ अच्छा सजेशन आप दे सके तो कमेंट में जरूर दीजिएगा कि हम इस सीरीज का क्या नाम रखें। ठीक है। इस सीरीज को शुरू करने से पहले मैं एक कॉमन सी बात बताना चाहती हूँ कि हमारे जीडी और एचसीएम में क्या डिफरेंस होता है। देखो, ये वैकेंसी हमारी एसएससी के थ्रू आती है और ये हमारी वैकेंसी डायरेक्ट आती है। ठीक है। ये हमारी ग्राउंड ड्यूटी होती है और ये हमारी ऑफिस जॉब होती है। मिनिस्ट्रियल से तो आप समझ ही गए होंगे, ये ऑफिस जॉब है, इसीलिए इसमें एक स्किल टेस्ट भी रखा गया है। ठीक है। तो अब जरा एग्जाम पैटर्न के बारे में जान लेते हैं। देखिए, जो बीएसएफ, एचसीएम, एसआई स्टेनो वाला एग्जाम है हमारा, ये हमारा 4 फेज में कंप्लीट होगा। कितने फेज में? 4 फेज में। ठीक है। फर्स्ट फेज आपका क्या है? पीईटी पीएसटी, जो कि आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है। इसके कुछ भी मार्क्स नहीं मिलेंगे आपको। ठीक। सबसे पहले उन सभी बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेशंस जिन्होंने अपना पीईटी पीएसटी क्वालिफाई कर लिया है। ठीक है। आप भी मुझे कॉन्ग्रेचुलेट कर सकते हैं क्योंकि मैंने भी अपना पीईटी पीएसटी क्वालिफाई कर लिया है। मेरा जो एग्जाम था, मेरा एग्जाम पड़ा था 24 मई को 95 बटालियन बीएसएफ में, बीएसएफ कैंप में। ठीक है। ये पड़ा था हमारा गुड़गांव में। ठीक है। मेरे बैच में ज्यादातर 95% लड़कियां पास थी। ठीक है। सिर्फ मेरे बैच में क्या हुआ था, 50 बच्चों का इन्होंने बैच बनाया था, जिसमें से 4 लड़कियां रनिंग में आउट हो गई थी और 5 लड़कियां हाइट में निकली थी। ठीक। तो जहां तक मैं मानती हूँ कि 95% सभी बच्चे पास हो रहे हैं। ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है? इसके बाद आता है हमारा रिटन एग्जाम। ठीक है। इसी के ऊपर हमारा जो है वो मेरिट लिस्ट बनती है, यानी कि इसी के मार्क्स हमारे मेरिट लिस्ट में आएंगे। ठीक। थर्ड फेज आता है हमारा स्किल टेस्ट। स्किल टेस्ट भी आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है, इसे क्वालिफाई करना जरूरी है। ठीक है। फोर्थ फेज आता है हमारा डीवी और मेडिकल। ठीक। तो सबसे पहले हम मेन टारगेट यानी कि मेन उसकी बात कर ले, जो है हमारा रिटन एग्जाम। अब आता है रिटन एग्जाम पैटर्न पे। ठीक है। इसमें आपके 100 क्वेश्चंस हैं और कितने मार्क्स के? 100 मार्क्स के। ठीक है। टाइमिंग क्या है हमारी? 1 आवर 40 मिनट। मुझे लगता है बहुत सफिशिएंट टाइमिंग है अपने एग्जाम को देने के लिए, बहुत आसानी से हो जाएगा। सिर्फ हमें क्या करना है? अपनी प्रैक्टिस अच्छी करनी है। ठीक है। तो इस पेपर में सबसे पहला सेक्शन आता है हिंदी या इंग्लिश। इनमें से हम कोई भी एक लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, जिसको जो कंफर्टेबल हो, जो समझता हो कि उसकी इंग्लिश अच्छी है तो वो इंग्लिश ले, और जो समझता है उसकी हिंदी अच्छी है तो वो हिंदी ले। ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, सोच समझ के चूज कीजिएगा, क्योंकि हमारे रिटन एग्जाम के ऊपर ही हमारा जो है मेन मेरिट लिस्ट बनेगी। ठीक। जो स्किल टेस्ट क्लियर करने के बाद बनती है। ठीक है। अब क्या है, हिंदी इंग्लिश में से इनके क्या होंगे? 20 क्वेश्चंस आएंगे जो कि 20 मार्क्स के होंगे। सेकंड सेक्शन होगा हमारा जनरल इंटेलिजेंस, जिसे हम रीजनिंग भी कह सकते हैं। इसके भी आपके 20 ही क्वेश्चंस आएंगे और 20 मार्क्स के होंगे। थर्ड सेक्शन आएगा हमारा न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड यानी कि मैथ्स। ठीक है। इसमें आपका 20 क्वेश्चंस और 20 मार्क्स। ठीक है। देन फोर्थ आएगा हमारा क्लरिकल एप्टीट्यूड। क्लरिकल एप्टीट्यूड जो मैंने पीवाईक्यूज देखे उससे मैं समझती हूँ कि ये मिक्स आ रहा है क्लरिकल। इसमें रीजनिंग भी है, इसमें एक क्वेश्चन मैथ्स का भी है, और इसमें आपका इंग्लिश का या फिर हिंदी का भी आ सकता है। ठीक है।
और ये भी आपका 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स का होगा। ओके, देन फिफ्थ आता है आपका कंप्यूटर नॉलेज। कंप्यूटर नॉलेज भी आपका 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स। ठीक है, तो यानी कि हमारे 100 क्वेश्चन विद 100 मार्क्स और टोटल टाइमिंग हमारी 1 आवर 40 मिनट की। ठीक है, अब बात करते हैं अपने स्किल टेस्ट की। स्किल टेस्ट में देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं HCM की, यानी कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की, जिसमें हमें सिर्फ टाइपिंग है और आपके इंग्लिश टाइपिंग के लिए आपको वर्ड्स दिए गए हैं 35 वर्ड्स पर मिनट। ठीक है, और हिंदी में अगर किसी को टाइप करना है तो हिंदी टाइपिंग के लिए दिए गए हैं वर्ड्स 30 वर्ड्स पर मिनट। याद रखिएगा, इन्होंने स्पेसिफिक लिखा है कि ये आपकी हिंदी टाइपिंग मंगल फॉन्ट की होगी। किसकी होगी? मंगल फॉन्ट की। तो आप सभी अपने इस फॉन्ट में, जो भी हिंदी टाइपिंग वाले बच्चे हैं, इस फॉन्ट में प्रैक्टिस करना शुरू कर दें। ठीक है, अब इसके लिए टाइमिंग हमें दिया जाएगा 10 मिनट का। ओके, फिर अब बात करते हैं ASI स्टेनो की। ASI स्टेनो में आपकी पहले डिक्टेशन होगी जो 80 वर्ड्स पर मिनट की होगी और इसके लिए आपको टाइमिंग दिया जाएगा 10 मिनट का। ठीक है, फिर आप जो इसको ट्रांसक्रिप्ट करेंगे वो आपको 50 मिनट दिया जाएगा अगर आप इंग्लिश में करते हैं और 65 मिनट दिया जाएगा अगर आप इसे हिंदी में करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों मैं समझती हूँ आपने एग्जाम पैटर्न तो समझ लिया है। अब अगली वीडियो जो हम लाएंगे वो लाएंगे हम सिलेबस पे। ठीक है, सिलेबस हम कंप्लीट करेंगे अपना टॉपिक वाइज, सब्जेक्ट वाइज, और सब्जेक्ट वाइज। ठीक है, अगली वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे। बाकी आपको अगर कुछ भी क्वेरी हो आप कमेंट में लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूंगी अगली वीडियो में उन सभी का जवाब देने की। अपना साथ यूं ही बनाए रखिएगा। इस चैनल को, इस सीरीज को शुरू करने का मेरा यही मकसद है कि आप सभी के साथ मेरी भी प्रैक्टिस हो जाए, यानी कि हम साथ में प्रैक्टिस करेंगे इस चीज की, अपने एग्जाम की। ठीक है, टेस्ट देंगे, मॉक टेस्ट लगाएंगे, PYQs लगाएंगे और मैं इन सभी को आपके साथ शेयर करूंगी और हम PYQs में उन क्वेश्चंस को भी दोबारा देखेंगे जो मुझसे नहीं हो पाए, ताकि मैं आपके साथ शेयर करके अपनी प्रैक्टिस कर सकूं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट में जरूर लिखिएगा। थैंक यू, नमस्ते।